उत्तर ओडिशारे बन्या विभीषिका परे डराइछि महानदी। पश्चिम ओडिशा और महानदीर उपर मुंडरे वर्षा लागि रहिथिबारु मध्यम धरणर बन्या आसिबा नै आशंका करा जाउछि। तळिया अंचलर लोकंकु सतर्क करिसंति सरकार। उत्तर ओडिशारे बन्या परे डराउछि महानदी। पश्चिम ओडिशा और आभ्यंतरीण ओडिशारे वर्षा लागि रहिथिबारु विभिन्न नदीर पानी आसी महानदीरे मिसुथिबारु फुलुछि नई। विशेषकर तेल इव जीरा नदीर अववाहिकार प्रबल वर्षा जो महानदी को बन्या जल प्रवेश करुछि। बढ़िबारे लागिछि महानदीर जलस्तर, जहाँकि महानदी रे मध्यम धरणर बन्या आनिपारे बोली आकलन करिछि जलसंपद विभाग। सर्वोच्च जंत्रीक सूचना अनुसार गुरुवार संध्यारे मुंडुली देई 8 लाख क्यूसेक जल प्रवाहित हेबा जल प्रवाह को दृष्टि रखी महानदी अववाहिकार थिबा जिलागुड़िकु सतर्क करा जाइछि। सक्रिय थिबा गभीर अवपात केन्द्रीय छत्तीसगढ़ दे गति करुथिबारु चिंता आहुरी बढ़िछि। एहार प्रभाव रे महानदीर उपरमुंडरे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछि। सबरी नदी अववाहिकार मध्य अधिक वर्षा हेबार संभावना रहिछि। उपरमुंडरे अधिक वर्षा हेले हीराकुद जलभंडार को अधिक जल प्रवेश करिबा सेपटे पूर्णिमा थिबारु महानदीर जल निष्कासन समस्या रहिछि। बन्या परिस्थितिर मुकाबला पई गुरुत्वपूर्ण बैठक करिसेंति सरकार। राजस्व मंत्री, मुख्य शासन सचिव, स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर समेत वरिष्ठ अधिकारी माने प्रभावित जिलार अधिकारी आलोचना करिसेंति। 8टी जिलार अफिसर छुट्टी बातिल होईछि। जिलार 44टी ब्लॉक प्राय 2 लाख लोक प्रभावित होइछन्ति। 30,000 लोकंकु उद्धार करा जाइछि। तेबे राजस्व मंत्री कहिसेंति जे एथरे भयभीत हेबार कोनोसी कारण नाही। आश्रयस्थल को आसुथवा नागरिकों बासगृह और धन संपत्तिर सुरक्षा निश्चित करने पुलिस पक्षर रात्रिकालीन पेट्रोलिंग कड़ाकड़ी कर बन्या द्वारा क्षतिग्रस्त होता बासगृह और चाष जमी प्रभावित जनसाधारण को त्वरित क्षतिपूरण प्रदान करने को निर्देश देइछन्ति सरकार। ब्यूरो रिपोर्ट कर्णपात न्यूज।